मैं अपना पीसी बिल्ड करने की सोच रहा हूँ और मैंने कुछ पार्ट्स ढूंढे हैं जो मैं कंसिडर कर रहा हूँ कि ले सकते हैं और अच्छे हैं काफ़ी, तो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो सबसे पहले तो ये है 32 इंच का मॉनिटर, 165 हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट और ऑलमोस्ट 16,000 का है अमेज़ोन पे। और ये ब्लैक कलर का है, ऐसी एक थोड़ा सा 16,500 के आसपास का है, ये जेब्रॉनिक्स का, और ये है वाइट कलर के लिए। तो अगर आप वाइट थीम पीसी बिल्ड करना चाहते हैं तो ये बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। बट ये मैं कम्पिटिटिव के लिए सजेस्ट नहीं करूँगा, बट अगर आप काफ़ी इमर्सिव गेम्स, स्टोरी वाले गेम्स खेलना चाहते हैं तो उसके लिए काफ़ी बढ़िया रहेगा। और ये दोनों ही कर्व्ड हैं, तो ये काफ़ी बढ़िया बात है। तो मदरबोर्ड में मैं ये कंसिडर कर रहा हूँ क्योंकि इसमें है 8 GB, बट अगर आपका बजट कम है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं टोटली और कोई सस्ता सा मदरबोर्ड ले सकते हैं। और तो अगर आप इसको लेना चाहते हैं तो ये आपको ऑलमोस्ट 13,000 का पड़ रहा है और ये वाईफाई वाला है। बट अगर आप ऑफलाइन सर्च करेंगे तो आपको ये अराउंड 9,000 का भी मिल सकता है। तो ये काफ़ी मतलब ज़्यादा प्राइस पे है यहाँ पे, तो इसको मत लेना प्लीज़। मैं तो यही सजेस्ट करूँगा, इंस्टेड गो फॉर दिस वन। इसमें वाईफाई नहीं है बट इसमें पोर्ट्स इतने हैं कि आप एक्सटर्नल यूएसबी वाईफाई और ब्लूटूथ भी कनेक्ट कर सकते हैं, फिर भी आपको पोर्ट्स की कमी नहीं मिलेगी। और इसमें टाइप सी है, और इसमें अगर आप बाद में अपनी कूलिंग के लिए लिक्विड कूलर या कुछ यूज़ करना चाहते हैं उसके लिए काफ़ी सारे पिंस दिए हुए हैं। तो मैं अगर बाद में अपना बिल्ड अपग्रेड करूँगा तो उसमें लिक्विड कूलर तो लगाऊंगा ही, तो ये काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है। और अब आगे बढ़ते हैं। हाँ, ये क्या कहते हैं इस चीज़ को, रैम। ओके, तो ये 6,000 के आसपास पड़ जाएगी, बट आपका बजट टाइट है तो आप ये भी ले सकते हैं। और ये आपको 4,000 से भी कम की पड़ जाएंगे और टोटल आपका 16 GB का हो जाएगा। ये 2 का बता रहा हूँ मैं, जो 6,000 की पड़ेंगी। तो एटलीस्ट 16 GB तो रखिए आप, अगर आप प्रोसेसर अच्छा ले रहे हैं तो। और प्रोसेसर की बात करते हैं तो हमने मतलब मैंने ये इसकी प्राइस फिर से बढ़ेगी, कोई बात नहीं, कम हो जाएगी। तो ये 16,999 का था, तो तब मैं इसे लूँगा जब फिर से कम का हो जाएगा। और अभी तो नहीं। और क्या क्या है, हाँ, तो ये होगी रैम्स हमारी। हाँ, और अगर आप SSD लेना चाहते हैं तो मैं सजेस्ट करूँगा कि M.2 NVMe को छोड़ के आप ये SATA SSD की तरफ जाएं, क्योंकि ये प्राइस टू परफॉर्मेंस रेशियो इसका काफ़ी अच्छा है। और उसमें भी क्रूशियल की है जो 2600 की मिल रही है, अराउंड 500 GB। तो आप ऐसी दो लेके 1 TB का बिल्ड बना सकते हैं पूरा, और वो आपको अराउंड 5,000 का पड़ेगा, जो इतनी सस्ती 1 TB की कहीं नहीं मिलेगी भाई। तो ये कंसिडर कर सकते हैं आप। और मैं अभी AMD का CPU कंसिडर कर रहा हूँ लेने की, क्योंकि इसकी परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया है। बट अगर आप स्ट्रीमिंग और इस सब के लिए लेना चाहते हैं तो MSI का ये वाला भी काफ़ी सही ऑफर पे चल रहा है, 34,000, तो इससे सस्ता कोई नहीं है। और ये 12 GB VRAM आपकी बहुत कम आ सकती है। अगर आप 1080p पे गेम खेलने वाले हैं तो ये बहुत सही ग्राफिक कार्ड है। बट अगर आप 2K पे गेम खेलने वाले हैं तो यही ऑप्शन मैं प्रेफर करूँगा कि आप लें। ओके, तो और आखिरी चीज़ कुछ नहीं है, बस इतना ही बताना था। बाय बाय।